इंग्लिश के अलावा हिंदी में भी कुछ शब्द साइलेंट होते हैं। जैसे कि अगर ध्यान दिया जाए तो जब कोई दुकानदार भाव करते समय कहता है कि आपको ज़्यादा नहीं लगाएंगे, तो इसमें चूना साइलेंट होता है। शादी के समय कहा जाता है कि हमारी लड़की तो गाय है, गाय। इसमें सींग वाली शब्द साइलेंट होता है। विदाई के वक्त जब दूल्हे से कहा जाता है ख्याल रखना, इसमें अपना शब्द साइलेंट रहता है। पति के घर से बाहर निकलते ही पत्नी बोली, भगवान के हाथ जोड़कर घर से निकला करो, सारे काम अच्छे होंगे। पति, मैं नहीं मानता, शादी वाले दिन भी हाथ जोड़कर ही घर से निकला था। क्या आप चाहते हैं कि आपके साथ साथ आपके दोस्त भी हंसते रहें? तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और अपने दोस्तों को हंसा के गुदगुदा के दिखा दीजिए।